तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ कि कैसे आप 2023 में इनफिनिक्स फ़ोन का आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में 3 सेटिंग बताऊँगा, बस आपको उसको करना है। उसके बाद आपका इनफिनिक्स फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका फ़ोन कितना भी पुराना हो, चाहे आपका आवाज़ कितना भी स्लो दे रहा हो, तो यदि आप भी इनफिनिक्स फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं 2023 में, तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए उस सेटिंग को करने के लिए आपको आ जाना पड़ेगा फ़ोन के सेटिंग में। तो चलिए फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद मैं आपको फर्स्ट सेटिंग बताता हूँ। लास्ट वाला सेटिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है, तो उसे आपको जरूर देखना है। अब आपको ऊपर सर्च में लिखना है मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो आपको लिख देना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो लिखेंगे तो आ जाएगा। चलिए मोनो ऑडियो, आपको मोनो ऑडियो लिखना है। आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो आ गया है, इस पर आपको क्लिक करना। उसके नीचे आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो दिया होगा, यहाँ पर ऑडियो बैलेंस, इसे आपको ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा गाइज। मैं 100% गारंटी के साथ कहता हूँ, यदि आपको अपने फ़ोन की आवाज़ बढ़ाना है इनफिनिक्स फ़ोन के, तो आपको मोनो ऑडियो को ऑन करना पड़ेगा। इससे आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसको आपको करने के बाद अब आपको बैक आना है। अब आपको मैं चलिए दूसरा सेटिंग बताता हूँ। तो अब आपको आना अपन फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। तो चलिए साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाते हैं। साउंड एंड वाइब्रेशन में आने पर यहाँ पे आपको मीडिया वॉल्यूम, कॉल वॉल्यूम, अलार्म, रिंगटोन सभी को आपको फुल कर देना है। यहाँ पर आप सभी को फुल कर देना। इससे भी आपका आवाज़ स्लो हो जाता है, तो आपको इसे आपको डेफिनेटली बढ़ा देना है। देन साउंड इंक्रीमेंट आया होगा, इस पर आपको क्लिक कर, तो बेस लाउडनेस को आपको ऑन कर देना। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट देने लगता है, आपका आवाज़ बहुत ही क्लियर आने लगेगा। तो इसे अभी आपको डेफिनेटली कर देना है। तो इससे आपका इनफिनिक्स फ़ोन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब चलिए लास्ट वाला सेटिंग बता दे, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है गाइज। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन में ऊपर यहाँ पर आपको सर्च कर देना है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन सर्च कर देते हैं। डेवलपर ऑप्शन सर्च करेंगे तो यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपको उसमें आना है। देन स्लाइड करके नीचे आना। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हैं डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। ये आपके मोबाइल का आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है सेटिंग, तो इसे आपको ऑन कर देना है। इससे आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा 2023 में। यह तीनों सेटिंग कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और आप अपने स्पीकर को भी एक बार अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा, जो भी डस्ट वगैरह होगा हट जाएगा। इससे भी आपका आवाज़ 2023 में तेज हो जाएगा। तो दोस्तों यदि आप 2023 में अपने इनफिनिक्स फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं, चाहे उसके बैटरी बैकअप को बढ़ाना चाहते हैं, चाहे उसके हैंगिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, तो मैंने इन टॉपिक पर वीडियो बनाया, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। तो ऐसी इन्फॉर्मेशन एनालिजिबल वीडियो को मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।